DJ Ali. तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल। आज मैं आया हूँ और एक वीडियो के साथ। मैंने फ्लिपकार्ट से एक होम थिएटर मंगाया था। मैं आज इस होम थिएटर को अनबॉक्सिंग करूँगा। चलो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। ठीक है, पहले इसको खोल लेते हैं भाई। मेरे पास भाई ब्लेड के अलावा कुछ नहीं है, तो मैं ब्लेड से ही अनबॉक्सिंग करूँगा। यहाँ पर क्या है? ओ भाई साहब, ये टूट गया भाई। कोई बात नहीं। पहले इसको ओपन कर लेते हैं। इसमें 4 स्पीकर आता है। ठीक है, इसको पहले ओपन कर लेते हैं भाई। अच्छा क्वालिटी है, लेकिन चलेगा कैसे मुझे पता नहीं भाई, लेकिन बिल्ड क्वालिटी तो अच्छा है। और सबको ओपन कर लेते हैं। ठीक है, को ओपन कर लिया। ठीक है, तो और उसके बाद मेन चीज़ है जो मेरा होम थिएटर ओपन। और इसके अंदर और क्या है? ये है रिमोट, और उसके साथ आता है और एक केबल। ये रहा, ये है रिमोट और ये है केबल, और ये है कुछ यूजर गाइड। छोड़ो इसको। इसको करते हैं ओपन। उसके बाद इसको चला कर, अरे भाई यहाँ पर एक स्टिकर है, अच्छा सा स्टिकर। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक अच्छा सा स्टिकर है। और इसको मैं खोलूँगा। छोटा सा है, इसका प्राइस है 2200 रुपया। ठीक है, अगर आप चाहे तो आप ले सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दूँगा। ठीक है, तो इसको चला कर देखते हैं कैसे चलते हैं ये भाई। सो गाइस, मैंने इसको सेटअप कर लिया और उसको साउंड टेस्ट करके आपको बताऊंगी इसका साउंड कैसा है। तो चलो इंजॉय करते हैं इसका साउंड। ठीक है, DJ Ali. सो गाइस, आप देख सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी बढ़िया क्वालिटी साउंड है। साउंड क्वालिटी इसका बहुत अच्छा है। ठीक है, सो अगर आपको इसका साउंड अच्छा लगा, तो अगर आपको ऐसा होम चाहिए तो मेरा डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको खरीद सकते हैं। ठीक है, सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो भाई एक लाइक कर देना। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।